हम लोगों ने अपना एक आइसोलेशन वार्ड 36 बेड का बना दिया है और डॉक्टर्स की ड्यूटी सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम वहाँ लगा दी है। स्टाफ की भी ड्यूटी और वार्ड बॉयज़ की ड्यूटी भी लगा दी गई है। और जनता को हम बार बार अपील कर रहे हैं, केवल जो इस फ्लू के मरीज हैं, खांसी जुकाम के मरीज हैं, केवल वही आए यहाँ पर, क्योंकि बाकी हमने OPDs चाहे सर्जरी की हो, ऑर्थो की हो, गायनी की हो, वो सब हमने यहाँ पर बंद कर दी गई है। ये प्रधानमंत्री जी की अपील बहुत ही साइंटिफिक तरीके से उन्होंने जो रिसर्च हुई है अभी तक, उसके आधार पे ही उन्होंने अपील करी है, क्योंकि इसका वायरस जो है जनरल सरफेस पे करीब 4 से 5 घंटे में मर जाता है और किसी प्लास्टिक की सरफेस या स्टील की सरफेस पर ये लगभग 9 से 10 घंटे जिंदा रहता है। तो इसको साइकिल को ब्रेक करने के लिए कि कोई और उसके संक्रमण में ना आए, इसको 14 घंटे का कहा है कि 14 घंटे के अंदर वो वायरस का कहीं भी हो गिरेगा किसी मरीज से तो वो मर जाए और अगले को किसी और को वो अपना शिकार ना बनाए। हाँ, मास्क और सैनिटाइजर से ये कि डायरेक्ट अगर कोई मरीज खांसता है इसका, तो सामने कोई भी व्यक्ति खड़ा हुआ है तो डायरेक्टली वो उसमें एंटर ना करे उसके सांस की नली के अंदर। और अगर हम 1.5 से 2 या 3 मीटर की दूरी पर खड़े होकर आपस में बात करेंगे, कुछ करेंगे, तो संक्रमण का खतरा काफ़ी हद तक